हॅलो किड्स नमस्कार वेलकम टू लर्न मराठी लँग्वेज नमस्कार मुलांना आज आपण धडा तेरावा अनुभव हा शिकणार आहोत या धड्यामध्ये आपण एका मुलीचा अनुभव म्हणजेच एक्सपिरियन्स वाचणार आहोत आज हम इस लेसन में मारिया नाम के एक लड़की का एक्सपीरियंस पढ़ेंगे तो चलो शुरू करते हैं तो चला शुरू करूया मारिया दोपहारी शाड़त घर आली आ ली मारिया दोपहर में स्कूल से घर आ गई घर कुलूप होते घर लॉक था आज तिचे आई बाबा लग्नाला गेले होते आज उसके मम्मी पापा शादी अटेंड करने के लिए गए थे तिने कुलूप उगड़ ले उसने लॉक खुला खोला घर त घर में आई खिड़कियाँ उगड़ लिया विंडोज ओपन किए गणवेश बदल यूनिफॉर्म चेंज किया हाथ पाए धून थी घर खाऊ शोधत होती और हाथ और पैर धो के वो घर में खाने के लिए कुछ स्नैक्स ढूंढ रही थी अब ये जो मराठी में खाऊ वर्ड होता है ना वो जनरली हेल्दी स्नैक्स में आता है कि जंक फूड में नहीं आता है तो जो भी घर में किया होगा चकली चिवड़ा ये जो घर में किया होता है उसे खाओ बोलते हैं तो ये सारे मीनिंग्स uh, तो मैंने दिए हैं अभी ये जो क्रियापद है दैट इज एक्शन वर्ड्स दैट इज वर्ब्स उघड़ने मीन्स टू ओपन ढूंढने मीन्स टू वॉश शोधने टू सर्च तो ये सारे मैंने दिए हैं तो पूरा इसका स्लाइड का मतलब ये है कि मारिया दोपहर में स्कूल से घर आई घर लॉक था क्योंकि उसके मम्मी पापा शादी में गए थे उसने लॉक खोला घर में आई विंडोज ओपन किए यूनिफॉर्म चेंज किया और हाथ पैर धोके घर में खाने के लिए कुछ ढूंढने लगी अचानक खिड़कैं दारे एक मेकानवर धाड़ धाड़ अपटू सडनली विंडोज एक दूसरे के ऊपर हिट होने लगे जोर जोर से वारा बहने लगा वारा सू सू करत बहु लगला आभाड़ा ढगानी गर्दीज गर्दी के लिए स्काई में बहुत सारे क्लाउड्स आ गए ढगान सा गड़गड़ाट वीजा सा कड़कड़ाट शुरू गड़गड़ाट गड़ मीन्स थंडरिंग कड़कड़ाट मीन्स लाइटनिंग सब शुरू हो गया पाउस धो धो कसूल लगला बहुत हेवी रेन शुरू हो गई मारिया ने पटापट मारिया ने जल्दी जल्दी से दार दरवाजे खिड़कियां बंद कर दिए विंडोज बंद कर दिए क्यों नहीं तो पानी अंदर आ जाएगा तो यहाँ पे बारिश शुरू होने से पहले वाला क्लाइमेट बताया गया है कि इतने जोर से हवा चलने लगी कि उसमें से सू सू आवाज करते हुए आवाज आने लगी, खिड़की जो होती है विंडोज वो एक दूसरे पे बजने लगे थंडरिंग शुरू हुई लाइटनिंग शुरू हुई थंडरिंग थंड गड़गड़ाहट लाइटनिंग तो इज कड़कड़ाहट हेवी रेन शुरू हुआ कैसे धो धो पाउस पड़ो लगला, और मारिया ने जल्दी जल्दी में विंडोज और दौर बंद कर दिए अगर आप इस पैराग्राफ में देखो तो यहाँ पे बहुत सारे वर्ड्स नाद, ध्वनि दर्शाते हैं जैसे गड़गड़ाट, कड़कड़ाट, धो धो सुड़ तो ये पर्टिकुलर वर्ड्स हम आगे नादमय शब्द के स्लाइड में देखेंगे आपको ये सारे कठिन शब्द जो है डिफिकल्ट वर्ड्स वो येलो कलर के सेक्शन में मैंने दे दिए हैं। तीचे लक्ष्य घड़ाड़ा करे गेले उशीर झाला आहे है असा विचार करत ती जवर खुर्चीत बसली उसका ध्यान अटेंशन क्लॉक के पास गया और उसे समझा अभी बहुत लेट हो गया है और ऐसे सोचते सोचते वो नजदीक की खुर्सी में बैठ गई हलूह तिला पावसावर कविता आठवू स्लोली शी स्टार्टेड रिमेम्बरिंग पोएम्स ऑन द ट्रेन ती कविता गुणगुणू लगली एंड शी स्टार्टेड humming those poems so this maria is a अ प्रेवकल वो डरी नहीं इतनी बारिश है घर में मैं अकेली हूँ तो वो पेशेंटली वेट कर रही थी उसको गाना गाना कविता पढ़ना भी अच्छा लग रहा है तो अपना वो मन रिझाने के लिए कविता गुनगुनाने लगी अभी यहाँ पे मैंने सारे कठिन शब्द के अर्थ दिए गए हैं लक्ष्य मीन्स अटेंशन बड़ा वे झाला मीन्स बहुत ज्यादा लेट हुआ है राइट देन हड़ू स्लोली ग्रेजुअली तो आप इस सबसे गो थ्रू हो जाइएगा पावसाचा आवाज कमी झाला अन मारिया ने खिड़की उगड़ ली बारिश का आवाज कम हो गया एंड मारिया ने विंडो ओपन की अब ये अन है इसका मतलब है एंड ओके सो आनी अन कि व ये भी यूज करते हैं बाहर रिमझिम रिमझिम पाउस पड़त होता सो बाहर वेरी लाइट रेन ड्रिझलिंग जैसे बारिश हो रही थी वो आना पानिया खड़खड़ाहट हलू हलू कमी झाला जब पानी फ्लो होता है ना तो उसको जब बबलिंग साउंड आती है थोड़ा तो वो बबलिंग साउंड भी कम हो गई थी तो उसे खड़खड़ाहट बोलते हैं वो बबलिंग साउंड को थोड़ा वेड़ पाउस थाम ला और थोड़ी ही देर में बारिश रुक गई पानतुन टप टप पानी गलत होते तो जैसे वो पिक्चर में दिखाया है लीफ से ड्रॉप बाय ड्रॉप वॉटर ड्रॉप्स फॉल हो रहे हैं तो उस वो जो वॉटर ड्रॉप्स फॉल होते तो टप कैसे आवाज आता है टप टप ये आवाज आता है तो इस पैराग्राफ में भी बहुत नादमय वर्ड्स हैं है, जैसे रिम झिम है खड़खड़ाट है तप तप है तो ये हम आगे के स्लाइड में देखेंगे अब ये जहाँ पे आवाज़ कमी झाला कमी झाला मीन्स लो होना लेस तो ये लेस एंड लो अकॉर्डिंग टू सब सेंटेंस हम यूज करते हैं गर्ने टू फॉल डाउन तो आप ये येलो जो सेक्शन है उसमें डिफिकल्ट वर्ड्स दिए हैं पाना आड़ बसले पक्षी बाहर आ ले सब जो, जो पक्षी बारिश से बचने के लिए लीव्स के पीछे बै छुप गए थे वो बाहर आ गए पंखांची फड़फड़ करूँ तैनी पानी ले। पंखा पानी झटक पंख मीन्स विंग्स फड़फड़ इज फ्ल्टर झटकने मीन्स टू शेक ऑफ तो उन्होंने विंग्स फ्लटर करके विंग्स में जो पानी थे पानी था वो शेक ऑफ कर दिया मारिया ने आकाशाकड़े पहले मारिया ने स्काय पे देखा स्काय की तरफ देखा बाहर लख ऊन पड़े होते बाहर मीन्स आउटसाइड लख मीन्स ब्राइट ऊन इज सनलाइट तो बाहर अच्छा ब्राइट सनलाइट थे सभी कड़े कसे स्वच्छ व सुंदर वाटत होते सभी जगह क्लीन और सुंदर ब्यूटीफुल लग रहा था क्यों क्योंकि जो भी बारिश के वजह से जो भी हवा में पोल्यूशन था रूफ्स गंदे थे जमीन जो कचरा वगैरह जो होता है वो सब बह के एक बाजू चला जाता है हवा क्लीन हो जाती है तो ये सब बहुत स्वच्छ लगता है सुंदर लगता है टेवड़ा दारावरची बेलबाज डिंग डोंग आई आली आई आली ऐसे मन मारिया पळत पळत दारा गेली तो वो तो बोर हो चुकी होगी तो इसीलिए जैसे ही बेल बज गई उसने मम्मी आई मम्मी आई ऐसे भागते भागते वो दरवाजे के पास गई तिने दार उगड़ ले आई बाबा ना पहले उसने दरवाजा खोला और मम्मी पापा को देखा इतका वे वाट पाहत कंटाळलेली मारिया आईला जाऊन बिलगली इतनी देर तक वो जो राह देख रही थी और उसके वजह से बोर हो गई थी मारिया अपने मम्मी को जाके उसने टाइट हक किया एकदम प्रेम से गले लगाया आई ने तिला प्रेमा ने जबर खेत लेने मम्मी ने भी उसे प्रेम से नजदीक ले लिया तो ये पूरा अनुभव मारिया का है अब इस चैप्टर में आपको क्या ध्यान देना है प्रश्न इस, जस इस तरह से पूछे जाएंगे कि बारिश होने से पहले क्या क्लाइमेट क्लाइमेट था बारिश हो रही थी तब क्या क्लाइमेट था और बारिश रुकने के बाद क्या क्लाइमेट था तो ये तीन क्वेश्चंस आपको ठीक से करने हैं फिर मारिया आ, स्कूल से आने के बाद मारिया ने क्या क्या किया तो ये चौथा क्वेश्चन करके ये जो जो बड़े टू थ्री लाइंस में जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें ये चार क्वेश्चंस आपको करने हैं ओके अब हम जाते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे आई होप आपको ये लेसन अच्छे से समझा है अगर आपको लेसन ठीक से समझा है और आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और आपके बच्चों के जो फ्रेंड्स हैं जो ग्रेड फाइव में है और मराठी पढ़ने में उनको दिक्कत आ रही है तो उनको भी ज़रूर बताइएगा अब हम चलते हैं नादमय शब्द जहाँ पे ऐसे शब्द जहाँ पे ध्वनि प्रस्तुत किया जाता है तो हमारे ये चैप्टर में जो फर्स्ट कॉलम है उसके सारे वर्ड्स ये नादमय शब्द आए हैं धाड़ धाड़ खिडक्यांची दारे वाजली सु सु वारा वाहिला गडगडाट धगांचा होता कडकडाट गड़ विजेचा होता धो धो पाऊस पडला रिम झिम पाऊस पडत आहे खळखळाट वाहणारे पाणी फ्लोईंग वॉटर टप टप पानांमधून पाणी कळणे जो लिव्स लिव्स मेसे जो पाणी वॉटर ड्रॉप्स फॉल होते है, उसका आवाज आता है टप टप तो ये सारे वर्ड्स हमारे टेक्स्ट बुक के लेसन में आए हैं पर इसके अलावा मैंने और भी थोड़े वर्ड्स दिए हैं आपको वोकैबुलरी बढ़ाने के लिए ये सारे वर्ड्स काम आएंगे चुम चुम पेंजन वास्ते पेंजन मींस पायल पायल कैसे बचती है चुम चुम झुक झुक कौन चलते आग गाड़ी आग गाड़ी कैसे फड छ छ फड़फड़ कागज कागज हवा में कसा उड़तो? फड़ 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 खड़खड़ रिक्शा खड़ खड़, खड़, खड़ कर वारा आला कि पाना चा, पाना चा आवाज कसा है तो स जब बहुत तेज आ, आ, हवा बहती है तो लीव्स का आवाज स सै नदी कशी वाहते खड़खड़ खड़ खेलने खेलने मीन्स टॉयज टॉयज कैसे बचता है खुड़ खुड़ एंड थुई, थुई थुई मोर कसा नाचतो थुई थुई तो ये सारे वर्ड्स नादमय शब्द है मारिया व्यक्ति दोन लिहा। मारियामत्वा बदल दोलिटी कैरेक्टर्स तो ये मारिया के कैरेक्टर स्केच के बारे में हमें लिखना है मारिया ही एक शूर मुलगी है मारिया इज अ ब्रेव गर्ल क्यों विजे या कड़कड़ाटाला ढगान गड़गड़ाटाला ती घाबरली नहीं घर में वो अकेली थी पर थंडरिंग और लाइटनिंग को वो बिल्कुल डरी नहीं दूसरा पॉइंट तिला कवितांची यानी गाने की आवड़ है उसे पोएम पढ़ना और गाने गाने की हॉबी है क्योंकि इसीलिए वो पेशेंटली मम्मी पापा का वेट करते हुए गाना गुनगुनाते हुए वेट कर रही थी मनु ती आई बाबा की बाट गाने गुणगुणत बगत होती कसी होती गाने गुणगुण तो ये हो गया उसके कैरेक्टर्स के बारे में और एज यूजल हमने इस ट्यूटोरियल में भी समानार्थी शब्द दिए हुए हैं आपको ये समानार्थी शब्द आपके सेल्फ स्टडी बुक के समानार्थी सेक्शन में लिखने हैं सो तो यहाँ पे कुलूप मीन्स लॉक लॉक टाड़ी लग्न वेडिंग विवाह वारा हवा पवन ढग क्लाऊड मेघ वीज विद्युत पाऊस वर्षा घर भुवन कविता काव्य आवाज ध्वनी पक्षी द्विज पाखरो आकाश नभ स्वच्छ शुद्ध सुंदर मनोहर प्रेम माया तो ये सारे वर्ड में से मुझे दो वर्ड्स के बारे में बात करनी है ये जो मेघ है अपने मेघालय करके अपने भारत में प्लेस है सुना होगा सो मेघालय इज मेड अप ऑफ टू वर्ड्स मेघ प्लस आलय आलय ये सिनोनिम है घर का घर भुवन आलय तो मेघ मीन्स क्लाउड्स का जो घर है उसको बोलते हैं मेघालय हिमालय हिम हिम मीन स्नो स्नो का जो घर है उसे बोलते हैं हिमालय तो ये जो मेघालय है उधर बहुत बारिश होती है उसीलिए उस प्लेस का नाम दिया है मेघालय चेरापुंजी जहां पे इंडिया का सबसे ज्यादा बारिश होता है वो मेघालय में है तो ये हो गया मेघ के बारे में अब यहाँ पे देखो दस नंबर पे पक्षी का समानार्थी शब्द द्विज है द्वि मींस दो और ज मींस टेकिंग बर्थ जन्म लेना ओके okay? सो so पक्षी को दो बार जन्म लेना पड़ता है ऐसे क्यों वेन मॉम बर्ड ले एक दैट इज द फर्स्ट बर्थ ऑफ बर्ड एंड वेन द एग हैज दैट इज द सेकेंड बर्थ ऑफ दैट सेकेंड बर्थ ऑफ दैट बर्ड सो पक्षी दो बार जन्म लेता है एक मम्मी जब उसके अंडे देती है और दूसरा जब अंडे अंडे से वो बाहर आता है इसीलिए उसे द्विज बोलते हैं बहुत आ, आ, बहुत यूनिक वर्ड है ये तो मैंने इसे आपको समझाया तो यह पे हमारा ट्यूटोरियल ख़त्म होता है आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू वेरी मच भेटू पुढच्या ट्युटोरियलमध्ये